میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ناظرین، میں اسد اللہ خان ہوں اور آج کراچی میں موجود ہوں۔ کراچی کے ان علاقوں میں آج میں آپ کو لے جا رہا ہوں جو آج سے کچھ عرصہ پہلے، کچھ ماہ پہلے یا کچھ سال پہلے نو گو ایریاز ہوا کرتے تھے، لیکن آج نہیں ہے۔ جن میں لیاری شاید سب سے پہلے سر فہرست ہے، سب سے پہلے نو گو ایریا کا نام سنتے ہوئے لیاری آپ کے ذہن میں آتا ہے، جہاں پر گینگ وارز کا راج ہوا کرتا تھا۔ لیکن اب کراچی آپریشن کے بعد یہ علاقہ عام لوگوں کے لیے ایک طرح سے کھل گیا ہے۔ میں اپنا کیمرہ یا مائک لے کر آج سے کچھ سال پہلے یا ماہ پہلے وہاں پر نہیں جا سکتا تھا، لیکن شاید آج جا سکتا ہوں۔ اسی طرح سے کراچی کا ایک اور علاقہ عزیز آباد ہے، وہاں پر بھی آپ جانتے ہیں بیریئرز لگائے گئے تھے، وہ بھی ایک نو گو ایریا تھا جہاں عام لوگ اور یہاں تک کہ میڈیا پرسنز بھی کھلے عام شاید دوستاں سے نہیں جا سکتے تھے۔ اجازت لینا پڑتی تھی، کارڈ دکھانا پڑتا تھا، بتانا پڑتا تھا ہم کیوں آئے ہیں، کیا کر رہے ہیں، اجازت ملتی تھی تو آپ اندر جاتے تھے، اس طرح سے نہیں جا سکتے تھے۔ لیکن آج کراچی کے وہ تمام علاقے جو نو گو ایریاز ہوا کرتے تھے، اب وہ نو گو ایریاز نہیں ہیں۔ تو وہاں آپ ہم آپ کو لے جائیں گے اور دیکھیں گے کہ وہاں کی اب لک اینڈ فیل کیا ہے، وہاں لوگ اب کیا سوچ رہے ہیں، کاروباری شخصیات، کاروباری جو علاقے ہیں، مارکیٹس ہیں، وہاں پر لک اینڈ فیل کراچی کے حوالے سے اب کیا ہے۔ اور آج کے پروگرام میں ہم خاص طور پر ذرا پبلک ٹرانسپورٹ پر سفر کریں گے، بسز میں جائیں گے، رکشہ میں جائیں گے، ٹیکسی والے سے بات چیت کریں گے، اس کے ساتھ سفر کریں گے اور دیکھیں گے کہ کراچی شہر کا ماحول جو ہے وہ اس کیا ہے اور لوگ اب کس طرح سے سوچ رہے ہیں، خاص طور پر نو گو ایریاز میں وہاں پر رہنے والوں کا مائنڈ سیٹ اس وقت کیا تھا، وہ کیا سوچتے تھے جب وہ علاقہ نو گو ایریا تھا، اور اب جب وہ نو گو ایریا نہیں ہے تو وہاں کے لوگ کیا سوچ رہے ہیں۔ یہ تمام چیزیں آج کے پروگرام میں آپ کے لیے کراچی سے ہوں گی، آئیے میرے ساتھ۔ ناظرین، میں سب سے پہلے آپ کو لیاری لے کر جا رہا ہوں اور ایک ٹیکسی میں ہم سوار ہو گئے ہیں۔ شام ڈھل رہی ہے کراچی شہر میں اور ظاہر ہے کراچی ایک ایسا شہر ہے جس کو روٹیوں کا شہر اسی لیے کہا جاتا تھا کہ یہاں پر زندگی تقریباً شام کے وقت میں شروع ہوتی ہے اور مغرب کے بعد تمام ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ شہر بھر میں ہو رہی ہوتی ہیں، مارکیٹس بھی عروج پر ہوتی ہیں، لوگ بھی اپنے سارے کام کر رہے ہوتے ہیں، اور یہی وہ وقت ہوتا ہے جب شہر میں سب سے زیادہ رش بھی ہوتا ہے۔ تو ہم اسی وقت میں اس لیے نکلے ہیں، اب سے کچھ دیر کے بعد اندھیرا بھی ہو جائے گا، ہم آپ کو سب سے پہلے لیاری لے جائیں گے اور پھر مختلف مارکیٹس کا بھی آپ کو وزٹ کروائیں گے، پھر میں آپ کو عزیز آباد بھی لے جاؤں گا۔ میرے ساتھ جو صاحب موجود ہیں جنہوں نے ہمیں یہ سواری فراہم کی ہے، ان سے ذرا میں بات چیت بھی کرتا ہوں۔ بھائی آپ کا کیا نام ہے؟ اختر علی۔ اچھا اختر صاحب، آپ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ ہم پشاور کے سر۔ پشاور کے، یہاں کراچی میں کہاں رہتے ہیں؟ کراچی میں بنارس میں۔ اور کراچی میں کب سے رہ رہے ہیں؟ پیدائش یہیں کی ہے۔ پیدائش کراچی کی ہے، تو آپ کراچی کے رہنے والے ہوئے نا، تو کراچی میں آپ نے ان علاقوں میں جب آپ گاڑی چلاتے ہیں اور لیاری پہلے بھی جایا کرتے تھے، اب بھی جاتے ہیں، فرق کیا محسوس ہوتا ہے؟ فرق یہ سر، بالکل امن ہے ابھی، کوئی مسئلے مسائل نہیں ہے، کوئی ٹینشن نہیں ہوتا ہے کہیں جانے میں بھی بالکل۔ آپ کے خیال میں یہ امن کیسے قائم ہوا ہے؟ یہ رینجر کے اس سے ہوا ہے سر۔ صحیح ہے جی۔ تو اب سیاسی جماعتوں کا کیا کردار ہے لیاری میں؟ جیسے پہلے حالات خراب تھے تو لوگ مایوس ہوتے تھے، ڈرتے تھے ہر جگہ سے، صحیح ہے، ابھی شکر ہے بالکل امن ہے۔ صحیح ہے، ابھی ہم کہاں سے بھی کر رہے ہیں؟ یہ اگرا تک سے سر۔ صحیح ہے جی۔ اور یہاں سے لیاری کہاں سے شروع ہو جائے گا؟ یہیں سے شروع ہو جائے گا، یہاں سے شروع ہو جائے گا لیاری۔ تو ہمیں آپ لیاری کے کس علاقے میں لے جائیں گے، کہاں جائیں ہم؟ یہ بغدادی آٹھ چوک اور چیل چوک دوبی گڑھ۔ چیل چوک جی، چیل چوک تو وہ علاقہ ہے جہاں جو بڑا خطرناک ہوا کرتا تھا کبھی۔ جی جی صحیح ہے، ابھی تو شکر ہے سر بالکل امن ہے۔ اب لیاری کی طرف بڑھ رہے ہیں اور یہ جو ٹیکسی والے صاحب ہیں ہمارے ساتھ، یہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو چیل چوک لے جائیں گے۔ اب چیل چوک وہ جگہ ہے جہاں پر جو صحیح معنوں میں نو گو ایریا تھا، جہاں پر لوگ جانے سے واقعی میں ڈرتے تھے۔ لیاری کے کچھ حصوں میں تو شاید پھر بھی چلے جاتے ہوں، لیکن اس علاقے میں نہیں جاتے تھے۔ اب ذرا ہم وہاں جاتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ وہاں لوگ کیا سوچ رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں، اور اس دوران میں اگر کچھ خاص چیز ہوئی تو ہم ذرا ان سے ڈسکس بھی کرتے جائیں گے۔ آپ کا آج، آپ کے لیے پروگرام آج کا جو ہے وہ بڑا منفرد پروگرام بھی ہے، بڑا معلوماتی پروگرام بھی ہے، تو آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ رہیے گا۔ تو یہ اب ہم کہاں پہنچ گئے ہیں؟ یہ بغدادی کا علاقہ ہے سر۔ اچھا جی،
تو یہ علاقہ پرسکون ہے؟ یہاں پہلے کیا حالات تھے؟ پہلے حالات صحیح نہیں تھے سر، ابھی صحیح ہے بالکل. اچھا جی، تو یار یہ لہر کے ان علاقوں میں سے ہے جہاں پر زیادہ کشیدہ تھے حالات؟ زیادہ کشیدہ. اب صحیح ہے جی. اب یہاں پر تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹھیلے بھی لگے ہوئے ہیں، لوگ مارکیٹس کھلی ہوئی ہیں، فروٹس بیچ رہے ہیں، کنسٹرکشن ہو رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر لوگ اب مطمئن ہیں تھوڑا. جی چلیں ابھی لوگوں سے بات چیت بھی کریں گے. جی یاری میں ہم آ گئے ہیں ناظرین، اور میں چاہ رہا ہوں کہ کچھ لوگوں سے آپ کی بات چیت کرواؤں. یہاں کے لوگ کیا سوچ رہے ہیں، جیسے کہ میں نے پہلے کہا تھا ان کے مسائل کیا ہیں، یہ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں حکومت سے امن قائم ہو جانے کے بعد، اب ان کو کیا لگتا ہے کہ اگلا قدم کیا ہونا چاہیے حکومت کا. یہ کچھ لوگ یہاں پر میرے ساتھ موجود ہیں. بھائی صاحب کیا حال ہے آپ کے؟ خیریت سے ہیں؟ تو امن قائم ہو گیا ہے یہاں لہری میں، کیسا ماحول ہے؟ انشاءاللہ امن تو بہت اچھا ہے، کاروبار ہو رہا ہے بہترین. اچھا نہیں، پہلے تو یہ تھا نا کہ چلیں یہاں پر امن نہیں تھا، گینگ وار کے لوگ تھے، اس لیے شاید ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی تھی، صفائی نہیں ہوتی تھی. گینگ وار والے نہیں ہیں، کوئی گینگ وار والے نہیں. چکر یہ حالت ہے یہاں پہ، نہ پانی ہے، گٹر کا پانی، سیوریج کا پانی ملا ہوا ہے دوسرے پانی سے، کھارا پانی یہاں آتا ہے. اس کے بعد ابھی آپ کو دکھا دیتے ہیں گٹر کا کتنا کالا پانی ہوگا، آپ پی نہیں سکیں گے. دیکھنا پینے کا جو پانی آ رہا ہے وہ گٹر کا پانی ہے. آپ گوارا نہیں کریں گے، دیکھنا گوارا نہیں کریں گے آپ. اس کے بعد بجلی ہے، ایک گھنٹہ آتی ہے، دو گھنٹے نہیں آتی. ابھی بلاول صاحب آئے تھے یہاں پر، لی مارکیٹ آئے تھے، لیاری نے آئے. آپ نے خوب نعرے لگائے ان لوگوں کے لیے بلاول کے، آپ لوگوں نے کافی نعرے لگائے. آپ نے کہا نہیں کہ ہمیں یہ چیزیں چاہیے؟ جو نعرے لگانے والے وہ پارٹی کے کارکن ہیں، عام لوگ لیاری کے نہیں ہیں. جو پیپل پارٹی کے کارکن ہیں، جنہیں نوکریاں دی ہیں، جن کو وکیل پیپل پارٹی نے دیا ہے، وہ جا کے وہاں پر ڈانس کرتے ہیں. باقی ہم لوگ آپ کے سامنے انٹرویو لوگ کوئی. آپ لوگ جب بلاول صاحب یہاں پر آتے ہیں یا پیپلز پارٹی کے دوسرے لوگ آتے ہیں، آپ ان سے کہتے نہیں ہیں کہ جناب ہمیں روڈز بنا کے دیں، ہمیں پانی دیں؟ آپ سے کون بات کرتا ہے؟ پہلے آپ اس کو چھوڑ کے آپ بات کریں گے کسی سے؟ آپ تو ڈائریکٹ جائیں گے. وہ کچھ ہو گیا پارٹی کا سربراہ ہے، وہ وزیر کسی سے بات نہیں کر سکتا، تو آپ تو پھر اس کی بات کرتے، اس کے نزدیک کوئی نہیں جانے دے گا. کوئی کام نہیں کر رہے، پھر ووٹ لینے کے ٹائم پہ آتے ہیں، بڑے بڑے وعدے کرتے ہیں، قسمیں کھاتے ہیں، لوگوں کو بے وقوف بنا کے ووٹ لے کر اپنے گھروں میں آتے ہیں. پانی دیکھنا نہیں گوارا کریں گے، ایسا پینے کا پانی. لائٹ ایک گھنٹہ آتی ہے، دو گھنٹے لائٹ جاتی ہے، ایک گھنٹہ آتی ہے، تین گھنٹے جاتی ہے لائٹ. بجلی کا بل ایک چھوٹا جیسا گھر ہے، آؤ میں دکھاتا ہوں. اور اس کا کتنا آیا پہلے، انہوں نے 1500 بھیجتے تھے، ابھی انہوں نے 2500 روپے قسط 2500 روپے کر کے بھیج دیے. بولتے قسط کر دیے، بھرو، دوسرے دن آ جاتے ہیں کاٹنے کے لیے. لیاری کا جو سب سے بڑا مسئلہ تھا پہلے وہ امن و امان کا مسئلہ تھا، اب امن تو قائم ہو گیا، اب کیا چاہیے لیاری کے لوگوں کو؟ لیاری کے لوگوں کو چاہیے پانی نہیں ہے، مین چیز یہ پانی ہم کو چاہیے، پانی ہے نہیں. دوسری یہ بات ہے صفائی نہیں ہے، گندگی بہت ہے. اور اس کے بعد یہ روڈوں کا آپ حال دیکھیں، یہ ادھر روڈوں کو دیکھیں، ہزارہ کالونی جا حال جا کے دیکھیں، کیا کرے، کس کو بولتے ہیں بجلی کا بل؟ 4 آر او پلانٹ بنائے اور پانی نہیں ملتا ہے، صرف وہاں جا کے بھرو تو آپ کو ملے گا. اچھا آر او پلانٹ کا پانی انہوں نے کہا ہم لائنوں میں ڈالیں گے، لاکھوں کروڑوں. آر او پلانٹ چل نہیں رہے، آر او پلانٹ صرف وہاں دے رہے پانی نلکوں سے، آپ وہاں جاؤ آپ کو نلکوں سے پانی ملے گا. اچھا لینے میں پانی. اچھا ہم یہ سمجھ رہے کہ تھرپارکر میں جو آر او پلانٹ لگے ہیں وہ نہیں چل رہے، تو یہاں جو کراچی میں آر او پلانٹ لگے ہیں وہ بھی نہیں چل رہے. مزدور میں سنے اور 4 لگے. جتنا پانی ہے یہ دونوں علاقوں میں کیا ہے؟ بڑا شور شرابا، 2 سال سے پانی اس علاقے میں نہیں تھا. اب بھی اللہ جانتا ہے کون سا فرشتہ ہے جسے تھوڑا پانی چھوڑا، کبھی چھوڑا کبھی نہیں چھوڑا. میں ذرا بلاول صاحب آپ کے لیے ایک چھوٹا سا پیغام ہے، آپ نے پچھلے دنوں یہاں پر ایک ریلی نکالی، اور اس ریلی میں یہ کیا لے کر آئے ہو بیٹا؟ یہ کیا لے کے پھر رہے ہو؟ پانی. یہ پانی کی تلاش میں پھر رہے ہیں بچے یہاں لہاری میں. یہ تھرپارکر نہیں ہے جناب، یہاں پر آپ آئے، آپ نے ریلی نکالی، آپ بہت خوش ہیں کہ آپ نے بڑی زبردست ریلی نکالی، بڑی ریلی نکالی، آپ بہت خوش ہیں کہ کارکنوں کا آپ نے شکریہ ادا کیا، لیکن کارکنوں سے ملیے جناب لہاری میں آ کر. یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ آپ سے کیا شکوے کر رہے ہیں؟ یہ آپ سے کیا باتیں کہہ رہے ہیں؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں امن قائم ہو گیا ہے، امن قائم ہونے سے یہ خوش ہیں، مگر اس کے بعد ان کو پانی بھی چاہیے، انہوں نے زندگی بھی گزارنی ہے، ان کے یہاں صفائی ستھرائی بھی چاہیے، ان کو روزگار بھی چاہیے، ان کے بجلی کے مسائل ہیں، ان کے بجلی کے بل بہت زیادہ آ رہے ہیں، ان کے یہ بہت سارے مسائل ہیں ان لوگوں کے جو حل نہیں ہو پا رہے. تو لیاری کے لوگوں سے جناب آ کر ملیے، ہر شخص اپنی جیب میں بل لے کر پھر رہا ہے، ہر شخص. یہ دیکھیے، یہ دیکھیے جناب، ہر شخص اپنی جیب اس مہینے کا بل آیا 23,000 روپے. غریب آدمی کیا کرے گا، کھائے گا یا بل ادا کرے گا؟ پیپلز پارٹی کے کارکن ہیں ہم، پیپلز پارٹی کے ہمدرد ہیں ہم.
कारकुन नहीं है, बड़ा हमदर्द है। सही, वोटर भी है उनके, वोटर भी है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आपको जरा कुछ और दुकानों पे, कुछ और जगहों पर, कुछ और इलाकों में जाने का लेकर। सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? खैरियत से आप ठीक ठाक हैं? कैसा चल रहा है? आपकी मेहरबानी है, ये देखें ये गली में पानी नहीं आ रहा है, कुछ भी नहीं आ रहा है, गली नहीं बनी हुई है, कोई जीपर नहीं आ रहा है। एक एक दिन छोड़ के दूसरे दिन आ रहा है, और मैं खुद भी कैंपी का मुलाजिम हूँ। अच्छा अच्छा, लियारी में वैसे अमन कायम हो गया है? आप कोई नो गो एरिया तो नहीं है? लियारी में अमन कायम हो गया अल्लाह के फजल से। सही, आपको गैंग वॉर कोई नो गो एरिया तो नहीं है यहाँ पर? नहीं नहीं, नो गो एरिया कोई नहीं है। सही है, इस बात से आप मुतमईन है? मुतमईन है, इसीलिए छोड़े हो गए। क्योंकि पहले हम भी यहाँ नहीं आ सकते थे इस तरह, जब ये यहाँ पर गैंग वॉर हुआ करते थे, अब हम आ रहे हैं। लेकिन यहाँ अगर बड़ा दिल दुख रहा है कि ये तो गंदगी, जरा दिखाइएगा अपने पीछे जरा, इस वक्त जहाँ पर आप खड़े हैं ये जरा दिखाइएगा। ये कैमरा मार के देखो, 15 दिन ये 15 दिन से लाइन टूटी हुई है। ये टूटी हुई है। अच्छा, पहले गैस आ रहा था, अभी गैस खत्म हो गया, अभी पानी आ रहा है, वो गटर बंद हो गया। अच्छा, बेलवला रोड का हाल देखो, ये क्या होगा? हाँ। ये रोज लेने टूटती, क्यों नहीं बना? पूरे लियारी का यही हाल है, पूरी लियारी का यही हाल क्या है? क्यों लियारी तो पीपल्स पार्टी हुकूमत का इलाका है, हुकूमत के पीपल्स पार्टी का, जिधर भी तुम चले जाएंगे जिधर पीपल्स पार्टी का सीट होगा उधर खंड होएगा। ठीक है, क्या वजह है? नहीं करते काम, क्यों नहीं करते? खाया जाता है, खाया जाता है। ये देखो ये जबरदस्ती लेन डलवाया, ये जो नहीं, ये आरओ प्लांट का पानी गंदा जो आ रहा था, ये लोगों के घरों में जा रहा था, ये जहर आ रहा था, 2 साल से जहर पिया लोगों ने। आखिर ये रमजान के महीने में खुदा जानता क्या इस लोगों को हुआ, तो ये लोगों ने ये नदी में जाके फेंका। हालांकि ये आरओ प्लांट का पानी जो था समंदर में जाता था। आगे इस लोगों ने क्या किया, नाले पे बिल्डिंगे बन गई, रास्ता कट गया, माल खाया गया। वही हुकूमत देने वाली, वही तोड़ने वाली, वही करने वाली, सब कुछ वही है। सही है। अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग इन्होंने बात की, इन्होंने कहा कि जहाँ जो पीपल्स पार्टी का इलाका होगा वहाँ जाके देखो गंद होगा। अच्छा, अब आप लाड़काना चले जाएं तो शायद वहाँ पर भी ये सही है। लाड़काना माचिस की डब्बी से छोटा शहर है, लाड़काना माचिस की डब्बी से छोटा शहर है। 10 मिनट में पूरा घुमाया था, जैसा नदी से लेके आर चौक तक एक ही बाजार है ना भाई, बंदर रोड भी आ गया, रामबाग भी आ गया, पाकिस्तानी चौक भी आ गया, सारे चौक आ गए। लियारी का जैसा नक्शा है, ये भुट्टो साहब के घर के सामने जो बैंक है ये उसका वही है, आगे गेट आ गया, बस यही है और क्या है। मतलब लाड़काना भी चले जाए वहाँ पे भी ये हालात है, यही हाल है। यानी जहाँ जहाँ पीपल्स पार्टी का स्ट्रॉन्ग होल्ड है, जहाँ जहाँ पीपल्स पार्टी का इलाका है, वहाँ वहाँ पर यही हालात है। ये बड़ी इंटरेस्टिंग इन्होंने बात की, और बात गलत नहीं लगती देखने में। ये लियारी के लोगों के शिकवे हैं, मैं बराह रास्त पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं से मुखातिब हूँ कि जनाब ये लियारी में मैं बैठा हूँ, यहाँ पर बैठना खुशाइंद है कि जनाब यहाँ पर हम पहले नहीं आ सकते थे, ये नो गो एरिया था, अब नो गो एरिया नहीं है। ये इस हवाले से तो लोग खुश हैं, लेकिन उसके बाद अगला कदम भी हुकूमत को आगे बढ़ाना है कि यहाँ पर पानी चाहिए, सीवरेज के मसाइल हल करने हैं, कूड़ा कचरा कुंडियाँ ख़त्म करनी है, कूड़ा करकट उठाना है इन लोगों को। इसके बाद फिर अगला स्टेप आएगा कि जब इन लोगों को रोज़गार चाहिए होगा, रोटी कपड़ा मकान का जो वादा आप करते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं जो लियारी के लोगों को चाहिए। बाहर बाहर आप एक बड़ी रैली निकाल कर खुश हो रहे हैं, तो शायद इससे ये लोग खुश नहीं हो रहे। ये आज़ादाना हम नाज़रीन फिर रहे हैं लियारी की सड़कों पर, लियारी की गलियों में, और पहले ये नहीं हुआ करता था। जैसे मैं नोगो एरियाज का जिक्र कर रहा था, तो ये नोगो एरियाज थे, अब आज़ादी से हम यहाँ पर फिर रहे हैं, ये खुशाइंद है। लेकिन ये लोग मुझे लेकर जा रहे हैं कि आइए हम आपको अपनी गलियाँ दिखाएं कि हमारी गलियाँ कैसी हैं। तो चलें ज़रा इन लोगों के साथ जाके इनकी गलियाँ देखते हैं। ये जनाब ये मस्जिद के बाहर का इलाका, और ये कह रहे हैं लोग कि हर गली में लियारी की यही हाल है कि गटर बंद हैं, गंदगी है। तो हम ज़रा प्रोग्राम तो करने के लिए आए थे कि ज़रा अमन व अमान का जायज़ा लिया जाए, सिक्योरिटी सूरत हाल का जायज़ा लिया जाए, और देखा जाए कि नो गो एरियाज़ क्या ख़त्म हुए हैं या नहीं हुए। लेकिन यहाँ पर लोगों के तो बेचारों के और ही बड़े मसाइल हैं, लोगों ने अपने मसाइल का अंबार यहाँ पर लगा दिया है। तो ये देखिए, ये मस्जिद है, जो नमाजी यहाँ नमाज़ पढ़ने के लिए आते हैं वो इसी गंदगी में से गुजर के आते हैं, और किस तरह से पाकिज़ा रह पाते होंगे ये मेरी समझ से बाहर है। तो ये आप लियारी की जिस गली में घुस जाएँ, लियारी के जिस गली में घुस जाएं वहाँ पर यही हालात हैं, लियारी के जिस इलाके में चले जाएं वहाँ पर यही हालात हैं। तो ये है एक सूरत हाल जो मैं आपको लियारी से दिखा रहा हूँ नाज़रीन। एक प्रोग्राम में ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। एक बार
दोबारा फिर आपको नाज़रीन खुशामदीद कहते हैं। मैं लियारी के लोगों से आपको मिलवा रहा था, जो इस बात से तो खासे मुतमिन है कि जहाँ पर अमन मुकम्मल तौर पर कायम हो गया है, लियारी गैंग वॉर का खात्मा हो गया है, इसका वो क्रेडिट दे रहे हैं रेंजर्स को। अब मैं ज़रा आपको चिंगची में मैं सवार हुआ हूँ ताकि आवाम के मज़ीद ख्याल आप तक पहुँचा सकूँ। और अब हम मैं आपको लेकर जा रहा हूँ लियारी नदी पर, और आपको पता है कि लियारी नदी वो नदी है जहाँ बोरीबंद लाशों का ढेर लगा हुआ करता था किसी ज़माने में, और वहाँ से बहुत सी बोरीबंद लाशें मिला करती थी। अब वहाँ पर मैं जाकर आपको दिखाना चाह रहा हूँ कि अब क्या ये जो नदी है, अब तो ये लाशें नहीं उगलती, अब तो यहाँ पर लाशें तैरती हुई नहीं मिलती। ये मैं आपको वहाँ जाकर दिखाऊंगा, लेकिन कुछ नौजवान मेरे साथ चिंगची में बैठे हैं। आप भाई लियारी के रहने वाले हैं? आपने वो दौर भी देखा होगा जब यहाँ पर बड़े हालात कशीदा हुआ करते थे, गोलियाँ चलती थीं, आम लोग हम जैसे बाहर से यहाँ नहीं आ सकते थे, आप लोग भी बड़ा देखभाल के बाहर निकलते थे, वो दौर भी आपने देखा, तो उस दौर का इस दौर से कैसे मवाजना करेंगे? नहीं, बहरहाल वो पहले वाला दौर तो बहुत खतरनाक था, कोई घर से निकलता था मतलब इतना पता नहीं लगता, यानी ये पता नहीं लगता था कि अभी हम घर जिंदा आएगा वापस या नहीं आएगा। अभी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अभी के दौर में अच्छा मतलब महसूस हो रहा है हमारे को। चले मैं अब वहाँ जा रहा हूँ ज़रा लियारी नदी, और वहाँ जाके देखते हैं कि वहाँ के लोग क्या कहते हैं कि यहाँ क्या मंजर, क्या दिलखराश और खौफनाक मंजर लोगों ने वहाँ के देखे हुए हैं, और वो मनाजिर आज के मनाजिर से किस तरह मुख्तलिफ हैं, या आज के मनाजिर उन मनाजिर से किस तरह मुख्तलिफ हैं, तो ये मैं आपको लियारी नदी पर दिखाता हूँ। नाज़रीन, ये लियारी का मशहूर चील चौक है। मैं ज़रा एक मिनट के लिए यहाँ पर रुका हूँ आपको दिखाने के लिए, हम जा तो लियारी नदी की तरफ रहे हैं, लेकिन मैं आपको ये दिखाने के लिए रुका हूँ कि ये वो जगह है जहाँ पर आपको याद होगा कि कुछ साल पहले चौधरी असलम साहब, जो चौधरी असलम साहब को जिनको शहीद कर दिया गया था, वो अपनी पूरी पुलिस फोर्स के साथ यहाँ पर कई हफ्ते तक खड़े रहे, और वो दूर तक वो खड़े रहे और यहाँ तक वो नहीं पहुँच सके थे, उनको आगे नहीं बढ़ने दिया गया था, और वो नाकाम होकर लौट गए थे। यानी ये इलाका इस हद तक नरगे में था जराय पेशा अपराध के और लियारी गैंग वॉर के लोगों के, इस हद तक नरगे में था कि यहाँ पर पुलिस का दाखिला ममनू था, और ये पुलिस के लिए भी नो गो एरिया था। अब पुलिस के लिए अगर नो गो एरिया था तो आम लोगों के लिए, हमारे लिए यहाँ पर क्या सूरत हाल होगी? ये वही चील चौक है, और इस वक्त इस चौक की जो रौनकें हैं वो आप देख रहे हैं कि लोग आ रहे हैं, अपने कारोबार कर रहे हैं, गुजर रहे हैं, गाड़ियां चल रही हैं, एक पुरअमन माहौल, पुरअमन फिज़ा इस चील चौक में कायम हो चुकी है। बस मैं आपको यही दिखाना चाहता था, मैं आपको आगे लियारी नदी की तरफ लेकर चल रहा हूँ, आप मेरे साथ आइए। ये नाज़रीन, अब मैं पहुँच गया हूँ जिसका मैं जिक्र कर रहा था, लियारी नदी जो बड़ी मशहूर है कराची की, और ये इस वजह से भी मशहूर है कि यहाँ पर बेशुमार बोरीबंद लाशें मिला करती थीं। ये लियारी एक्सप्रेसवे है, इससे मोलेका नदी है, और ये उस नदी से मोलेका कचरा कुंडी है जहाँ मैं खड़ा हूँ। अब ये जगह काफ़ी हद तक साफ़ कर दी गई है, लेकिन एक ज़माने में ये बहुत बड़ी कचरा कुंडी हुआ करती थी, और यहाँ पर हर जगह पर लाशें बिखरी पड़ा हुआ करती थी, बोरीबंद लाशें। एक बोरी पड़ी हुई है, इसके साथ दूसरी बोरी पड़ी हुई है, बाज़ औकात तो कई लाशें बयक वक्त यहाँ पर मिला करती थी। तो ये वो जगह है जहाँ पर बदमनी के तमाम तर आसार मिला करते थे, लियारी हो या कराची के दूसरे इलाके हों, जहाँ पर कत्लो गारतगरी मचती थी, टारगेट किलिंग होती थी, लोग गायब हो जाते थे, उनको उठाया जाता था और बहिमाना तशद्दुद करके उनको कत्ल करके उनकी लाशें बोरी में बंद करके यहाँ पर लाके डंप की जाती थी। अब ये इलाका भी लियारी के दूसरे इलाकों की तरह पुरअमन हो चुका है। भाई साहब, आप यहाँ के रहने वाले हैं? जी सर। तो यहाँ ये लियारी नदी और ये कचरा कुंडी, यहाँ पर सुना है कि कभी लाशें पड़े हुआ करते थे? कभी वाकई हर रोज़ 3-4 लाशें होती थी यहाँ पे, बोरी में फेंक के जाते थे या कोई मार के चला जाता था। यहाँ पे तो ऐसा था जैसे कब्रिस्तान बना हुआ था, दिन को रश्के वाला, रात तो दूर की बात, दिन को भी रश्के वाला यहाँ पे आने से डरता था। अच्छा। लेकिन माशाल्लाह से जब से ये रेंजर्स को इख्तियारात मिले, रेंजर्स ने जब अपना यहाँ पे काम दिखाया, माशाल्लाह अब ये इलाका ऐसा हो गया है कि यार यहाँ रात को 2-2 बजे तक दुकानें खुली रहती है। मैं तो इतना कह सकता हूँ कि यार इस वक्त पाक फौज का सिपा सालार और रेंजर्स का सिपा सालार कोई और नहीं, मोहम्मद बिन कासिम या महमूद गजनवी है इस वक्त। सही है, आप उनको उनसे मिला रहे हैं। अच्छा, ये मुझे ज़रा ये बताएं, आपने ये जो आप कह रहे हैं कि लाशें पड़ी हुआ करती थी, जी आपने खुद भी देखी कभी? बिल्कुल सर, 2-3 दफ़ा तो हम लोगों ने खुद भी बोरियाँ खोली। खुद खोली? जी जी। अच्छा, उनके अंदर लाशें थी, बिल्कुल बांधा हुआ होता था पहले यहाँ से, फिर वहाँ से 2 बोरियों में होते थे। तो कौन फेंक के जाता था? आई डोंट नो। अच्छा, इस चीज़ के बारे में नहीं कह सकते, लेकिन यार ये नफ्सा नफ्सी या कौम प्रस्ती ये समझ लो कि ऐसा होता था कि लोग जिसका जो बस चलता था
फेंक के चला जाता था कचरा कुंडी के सामने, इतनी बड़ी कचरा कुंडी होती थी किसी को पता ही नहीं लगता था। और ऊपर से लियारी एक्सप्रेसवे से फेंके जाते थे? नहीं, वहाँ से नहीं, नीचे से ही फेंक के जाते थे या कभी नदी, मतलब किसी चीज का खौफ नहीं था उनको, कोई डर नहीं था? नहीं, नहीं, कहीं से आए बड़ी तसल्ली से फेंके चले। अब तो माशाल्लाह मगरमच्छ तो दूर की बात, मच्छर भी नहीं रहे। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि दिन में भी यहाँ रिक्शा वाला आने से डरता था और रात 2 बजे भी दुकानें खुली रहती हैं, तो जिंदगी लौट आई है यहाँ लियारी में माशाल्लाह से। यार यस, अल्लाह ताला खुश रखे इन लोगों को जिन लोगों ने कराची का अमन बहाल किया है सर। चलें जी, हमारी दुआएं आपके साथ हैं, लियारी वालों के साथ हैं, अल्लाह ताला आपके हालात में मजीद बेहतरी लेकर आए। नाज़रीन, प्रोग्राम के शुरू में मैंने आपको बताया था कि मैं आज कराची की शाम के बाद की जो ज़िंदगी है वो दिखाना चाह रहा हूँ, शाम के बाद की जो रौनक है वो दिखाना चाह रहा हूँ। और कराची जिसे रोशनियों का शहर कहा जाता था और इसकी रोशनियाँ बहाल करने के दावे किए गए थे, ये दावे किस हद तक दुरुस्त साबित हो चुके हैं और कराची यानी रोशनियों के शहर कराची की रोशनियाँ किस कदर बहाल की जा चुकी हैं, ये ज़रा दिखाने के लिए आज हम शाम के बाद कराची के मुख्तलिफ इलाकों का विज़िट कर रहे हैं। और अब मैं आ गया हूँ सदर की जो मोबाइल मार्केट है यहाँ पर भी, और इस वक्त कितनी रौनक है इस मार्केट में ये आपको दिखाई दे रहा है। खौफ का वो एलिमेंट जो कुछ अर्सा पहले हमें कराची के मुख्तलिफ मार्केट्स में दिखाई देता था, जिसमें छीना झपटी भी शामिल थी, जिसमें मोबाइल स्क्रैचिंग भी शामिल थी, जिसमें टारगेट किलिंग के वाकयात भी होते थे, ये सब चीज़ें हमने अपनी आंखों से देखी हैं कि हम एक मार्केट में फिर रहे हैं और अचानक से मार्केट बंद हो गई, हम एक और जगह पर फिर रहे हैं पार्क में हैं वो अचानक से पार्क बंद हो गया, ये चीज़ें अब कराची में दिखाई नहीं देती। वरना होता यह था कि एक खबर चलती थी कि फायरिंग की आवाज़ें सुनी गई, मार्केटें बंद होना शुरू हो गई या कुछ नामालूम अफराद ने आकर मार्केटें बंद कराना शुरू कर दी। ये सब चीज़ें कराची के माहौल से अब आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती जा रही हैं, बल्कि ख़त्म हो चुकी हैं। और ये रौनक इस वक्त रात के इस पहर में जो आपको दिखाई दे रही है, ये इस बात की दलील है कि कराची शहर में जो अमन है वो कायम हो चुका है और कराची की रौनकें बहाल हो गई हैं और रोशनियों के शहर को उसकी रोशनियाँ मिल गई हैं। ये मेरे साथ कुछ लोग मौजूद हैं, ज़रा मैं इनसे बातचीत करता हूँ। सर, कुछ फ़र्क पड़ा है कराची में पहले और अब के हालात में? बहुत फ़र्क है। क्या पहले क्या था और अब क्या है? पहले यानी कि थोड़ा सा कारोबार में वो तो था, बार बार दुकानें बंद होती थी, अब ये है कि अल्लाह का शुक्र है ऐसा माहौल नहीं है। ये दुरुस्त है, अचानक से आप जैसे कारोबार हो रहा है, लोग फिर रहे हैं, कुछ लोग आते थे अचानक से आके कहते थे कि जनाब दुकानें बंद कर दें, ये तो होता है, आम बात है, ये तो आम बात है, तो काफी टाइम से चला आ ही रहा था। हाँ। ये तो इसी साल खत्म हुआ है। अब ये कब से नहीं हो रहा? साल भर हो गया। साल भर हो गया, अभी कोई ऐसा वाकया नहीं हुआ कि कोई अचानक से आके दुकानें बंद करवा दे? पहले से बहुत अच्छा है, पहले से बहुत अच्छा है। चलो, थैंक यू। मैं आपको जरा चाहूंगा कुछ और लोग, यहाँ ग्राहक भी फिर रहे हैं, दुकानदार भी हैं, कारोबार भी हो रहे हैं। मैं सर जरा एक मिनट लूँ आप लोगों से, एक खौफ की फ़जा एक शहर में हुआ करती थी, वो कुछ कम हुई है? हाँ, पहले से तो काफ़ी कम है, बहुत ज़्यादा। अच्छा, अब और पहले में और एक साल पहले के कराची में और आपके कराची में क्या फ़र्क है? एक साल पहले कराची में ये था कि लोग बाहर से आने से, मतलब यहाँ पे आप उनको बोलोगे कि कराची में रहता हूँ तो बोलते यार कराची में रहते हो, तो कैसे रह रहे हो आप, मतलब वो डरते थे, लेकिन समझते थे कुछ जंग ज़्यादा इलाका है, हर वक्त यहाँ लड़ाई हो रही है, जंग हो रही है, धमाके हो रहे हैं, फायरिंग हो रही है, टारगेट किलिंग हो रही है, लोग ये समझ रहे थे, यही समझ रहे थे कि मतलब यहाँ पे बंदा जाता है तो मर के आता है, गोरीबन लाश ही होती है, लेकिन अब बहुत बेहतर है, अब लोग ऐसा नहीं। अच्छा, ये बताएं कि कराची के हालात में पहले में और अब में क्या फ़र्क आया? बहुत बेहतरी आई है इसमें, और अच्छे हो गए हालात, कारोबार अच्छा हो गया है, कोई वो नहीं है इस्ट्राइक कभी ऐसा होता है कि अचानक से कुछ लोग आ जाएं कहें कि दुकानें बंद कर दें? नहीं नहीं, अब नहीं, नहीं होता, पहले होता था, अभी कुछ नहीं है, पहले होता था, पहले ऐसे आते थे पूरी मार्केट बंद हो जाती थी, अब कुछ नहीं। चोरी के मोबाइल बिकने आते हैं? एनआईसी लेते हैं हम लोग, उसको पूरी डिटेल लिखते हैं, सीबीएसई चेक करते हैं। पहले होता था ऐसे? नहीं नहीं, पहले सिस्टम भी अब बनाया है हुकूमत ने, कौन सा ये पहले से बना हुआ, सीबीएसई पहले से बना हुआ है, तो ये एनआईसी लेते हैं, उनके मोबाइल छीनते हैं, वो कहां जाके बिकते हैं ये पता नहीं, अब कहां आगे बिकते हैं यहां को मालूम करना पड़ेगा। नहीं नहीं, हम एनआईसी के बगैर मोबाइल लेते ही नहीं है, चाहे वो 50,000 रुपए का मोबाइल 2,000 में दे, हम लेंगे नहीं एनआईसी के बगैर, जब तक सीबीएसई वेरीफाई नहीं करेंगे तब तक नहीं लेंगे हम। अच्छा जी, हम देख रहे हैं कि यहाँ रोशनियों का शहर की रोशनियाँ जो है वो तो काफ़ी माशाल्लाह बहाल हो गई हैं, कराची से बाहर से जो लोग आते हैं जैसे मैं आया हूँ उनको बड़ी खुशी हो रही है यहाँ देखकर। तो सुना है कि अब मार्केटें जल्दी बंद हो जाया करेंगी, हालांकि हम तो खुश हैं कि चलें रोशनियाँ जगमगा रही हैं, क्या कह रहे हैं आप? अच्छा है जो मुराद अली शाह ने जो किया है 9 बजे से ले कर शाम के 7 बजे तक, मगर ये है कि 9 बजे के बजाय अगर सुबह 10 बजे रखें और रात को 8 बजे तक। सही है। ओवरऑल कैसे हालात हैं कराची शहर में मार्केट के, कारोबार के? बहुत अच्छे, अल्लाह का बड़ा करम है, बड़ा करम है अल्लाह का।
अच्छा, अब पहले की निस्बत कारोबारी हालात में भी बेहतरी आई है और अमन अमान के हालात में भी बेहतरी आई है। कभी ऐसा तो नहीं होता कि कुछ जैसे पहले हम सुनते थे कि अचानक से मार्केटें बंद हो गईं, अब तो नहीं हो रहा? नहीं, बिल्कुल नहीं, अब बिल्कुल आराम से बगैर टेंशन के बैठे होते। जरा हम मोबाइल मार्केट आए थे और जायजा ले रहे थे कि लोगों की राय क्या है, लोग क्या सोच रहे हैं और कारोबारी हालात में किस तरह से बेहतरी आई है, तो ये लोगों के चेहरों पर जो मौजूद मुस्कुराहट है उससे आप इसका अंदाजा भी लगा सकते हैं। एक मुख्तसर ब्रेक ले रहे हैं प्रोग्राम में, ब्रेक के बाद मैं आपको अजीजाबाद के इलाके में लेकर जा रहा हूँ, वो भी कराची का वो इलाका था जो नो गो एरिया हुआ करता था मगर आज नहीं है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वहाँ मिलते हैं। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं नाजीन। अब मैं आपको कराची के एक और इलाके में लेकर आ गया हूँ और ये अजीजाबाद का इलाका है, मुक्का चौक आपको मेरे पीछे नजर आ रहा होगा, और ये भी वही इलाका है जो कभी नोगो एरिया हुआ करता था, अब नहीं है। यहाँ से तमाम बैरियर्स हटा दिए गए हैं, आम लोगों को यहाँ से गुजरने की आज़ादी है, वो जिस गली में चाहें जा सकते हैं, पहले ऐसा नहीं था। ये वो मकाम है जहाँ पर पहला चेक पॉइंट था, यहाँ पर बैरियर्स लगाए गए थे, आप आते थे, तलाशी देते थे, चेक करते थे, बताते थे कि हमें क्या करना है, हम यहाँ से क्यों गुजर रहे हैं, उसके बाद फिर आप आगे जाते थे और अगर आपको आगे गुजरने जाने दिया जाता था। मगर अब ये इलाका जो है आम लोगों के लिए खुल गया, आप देख रहे हैं यहाँ दुकानें खुली हुई हैं, गाड़ियाँ पार्क हुई हैं, ट्रैफिक गुजर रहा है मामूल के मुताबिक। तो ये अजीज़ाबाद का नो गो एरिया था जो अब नो गो एरिया नहीं रहा। मैं आपको ज़रा इस आगे लेकर चलता हूँ और वो तमाम पॉइंट्स दिखाऊँगा जहाँ जहाँ पर रुकावटें खड़ी की गई थी, जहाँ जहाँ पर ये तमाम बैरियर्स लगाए गए थे, और फिर वो 90 का जो घर है, जो अल्ताफ़ हुसैन का घर है जिसको अब सील कर दिया गया है, वहाँ पर मैं आपको लेकर चलता हूँ और मैं दिखाना चाहता हूँ आपको कि अब लुक एंड फील इस अजीज़ाबाद की क्या है। तो आइए मेरे साथ चलिए। ये बताएं कि आप कब से कर रहे हैं ये काम यहाँ पर? यहाँ पे 20-22 साल हो गए। यहीं पर? अच्छा, तो आपने वो ज़ारा दौर देखा है जब यहाँ पर रुकावटें होती थी, और कोई फ़र्क है अब उसमें और इसमें जब ये रुकावटें हटा दी हैं? जैसे रास्ते बंद था ना, हाँ, उस वक्त में काम था। काम कम था जी, अब काम सही है? हाँ, अल्लाह का शुक्र सही है, अभी बिल्कुल सही है। तो क्या, क्यों काम कम था, लोग आते नहीं थे इस साइड पे? रास्ता बंद था ना, इस वजह से बाहर का लोग नहीं आ सकता था, अंदर का लोग आ सकते हैं। तो अब ये बेहतर लग रहा है अब आपको? हाँ जी, बाहर से भी लोग आ सकते हैं, हर जगह से। अच्छा सही, आप यहीं के रहने वाले हैं सर? जी सर। तो आप ये अजीज़ाबाद में रहते हैं? जी। क्या फ़र्क महसूस हो रहा है इस इलाके की फ़िज़ा में, क्योंकि हमने जो पहले माहौल देखा हुआ है वो बड़ा डिफरेंट था, अब ये थोड़ा डिफरेंट है, तो क्या फ़र्क लगता है आपको? डेफिनेटली डिफरेंट होने थी चीज़ें, जब आपने यहाँ से चीज़ें हटा दी हैं, बहुत रुकावटें थी यहाँ पे, लेकिन ये कि माहौल बहुत साफ हो गया है। इलाके के लोग पहले खुश थे या अब खुश हैं? इलाके लोगों को परेशानी नहीं थी, बाहर से आने वालों को परेशानी, उनको परेशानी थी, उनको परेशानी, इलाके लोगों को परेशानी नहीं थी, यहाँ के लोगों को नहीं थी, वो तो रिहायशी थे, आते जाते थे आराम से। Exactly, लेकिन उनसे मिलने के लिए जो उनके रिलेटिव्स आते थे, दोस्त अहबाब आते थे, उनको परेशानी का सामना करना नहीं थी सर, डेफिनेटली, क्योंकि वो लोग जो बैठते थे वो अपनी चीज़ें चेकिंग वगैरह करने के बाद सारी चीज़ें क्लियर करके बाहर जाते थे, इसमें तो आने वाले की बेइज्जती होती थी इसमें। तो ये आने वालों के लिए, बाहर के लोगों के लिए एक नो गो एरिया था। एग्जैक्टली, आप कम से कम आप टैक्सी में, रिक्शे वाले नहीं आते थे, टैक्सी वाले नहीं आते थे यहाँ पे, डरते थे। लेकिन अब ये खौफ की फ़िज़ा ख़त्म हो गई है। Exactly. मुक्का चौक से जब आप अजीज़ाबाद की गलियों की तरफ आते हैं, तो नाज़रीन एक मैंने आपको पहले वो चेक पॉइंट दिखाया जो अब ख़त्म हो चुका है, और उसके बाद फिर जो पहला पॉइंट आता था वो ये था जहाँ पर ये बैरियर लगा हुआ था, यहाँ पर लोग मुसलसल 3 शिफ्टों में ड्यूटी देते थे, कोई भी शख्स यहाँ पर चेकिंग कराए बगैर आगे नहीं जा सकता था। अब ये पूरा इलाका जो है किसी भी शख्स के लिए ओपन कर दिया गया है, अगरचे यहाँ पर हमने देखा कि सिक्योरिटी के लोगों की ड्यूटियाँ रहती हैं, क्योंकि ये इलाका अभी उस तरह से शायद वो आम इलाकों के वाली हैसियत इसकी नहीं है, लेकिन अभी भी आप देखें कि इसकी लुक एंड फील जो है वो बिल्कुल डिफरेंट हो चुकी है। अब आप यहाँ से बग़ैर किसी को पूछे ताछे, बग़ैर किसी को बताए यहाँ से गुजर सकते हैं, और एक आम आदमी के लिए ये नो गो एरिया नहीं है। आप यकीन कीजिए कि हम भी जब यहाँ पर आते थे पहले 90 में, तो चेकिंग करवाते थे अपना, किससे मिलना है, क्यों मिलना है, कार्ड दिखाइए, ये सब मरहले से गुजरने के बाद हम यहाँ से आगे जाते थे, और अब कोई भी शख्स यहाँ से गुजर सकता है। ये गाड़ियों की जो कतारें आपको नज़र आ रही हैं, ये सिर्फ यहाँ के रिहायशियों के लिए ये एक शारे आम थी, जो बाहर से आने वाले लोग थे
उनके लिए इस तरह का माहौल नहीं था कि कोई भी शख्स यहाँ पर अपने अजीजों से मिलने के लिए आया। अब ये फ़ज़ा जो है अब वो तब्दील हो गई है और ये जो माहौल और हालात हैं वो बहुत बेहतर हो गए हैं। तो मैं आपको ज़रा इस गली में आप आगे जाएँ मेरे साथ और वहाँ से हम दाएँ लेते हैं तो वो 90 की वो बिल्डिंग है जो कभी MQM के कारकुनों की एक क्या कहना चाहिए कि एक उनकी एक दिन भर की मसरूफियत वहाँ पर होती थी और हर वक्त वो वहाँ पर उठते बैठते थे। लेकिन अब ये इलाका MQM के कारकुनों के हवाले से और पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ के हवाले से सुनसान पड़ा है और इसकी हैसियत, इन गलियों की हैसियत अब कराची के दूसरे इलाकों की गलियों जैसी ही रह गई है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। अच्छा, अब मैं नाज़रीन आपको उस गली की जानिब लेकर बढ़ रहा हूँ जिसमें 90 यानी MQM का मरकज़ 90 वाक़ है और यहाँ पर आजकल जाहिर है इसको खाली करवाया गया है, ये सील किया गया है और ये तमाम गलियाँ इनके बैरियर्स भी हटाए गए हैं। तो यहाँ पर हमें कुछ अहलकार ड्यूटी देते हुए भी नज़र आ रहे हैं। तो ये वो गली है जिसमें इस तरह से मैंने कभी गाड़ियाँ पार्क हुए हुए नहीं देखी, क्योंकि ये चारों तरफ से इस गली को बंद करके ये सिर्फ पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ के तौर पर इस्तेमाल होता था। यहाँ पर हमेशा कारकुनान दरियों पर बैठ कर खिताब सुनते हुए, मीटिंग्स करते हुए हमें दिखाई देते थे और ये हमने आज से पहले कभी नहीं देखा कि यहाँ इन गलियों में इस तरह से गाड़ियाँ लोगों ने पार्क की हों। और अब मैं आपको लेकर आ गया हूँ खुर्शीद बेगम मेमोरियल हॉल में और इस हॉल को, इस बिल्डिंग को मैंने इससे पहले अंधेरों में डूबा हुआ इस तरह से नहीं देखा। ये भी 22 तारीख के वाक़े के बाद इस बिल्डिंग को भी सील कर दिया गया जब 90 को सील किया गया था और उसके बाद से अब तक ये मुसलसल ये इमारत बंद है, इसमें काम नहीं हो रहा या MQM के वर्कर्स के लिए यहाँ पर दाखला उस तरह से नहीं है। अब इसके लिए MQM के की जानिब से कहा जा रहा है कि जनाब ये बिल्डिंग खोल दी जाए, MQM पाकिस्तान ने भी मुतालबा किया कि 90 हमें दे दिया जाए। ये इन हालात में मुमकिन दिखाई नहीं देता क्योंकि 22 तारीख को जो कुछ हुआ था वो बड़ी संगीन एक गलती का इर्तकाब किया गया, बल्कि उसको गद्दारी का मुकदमा चलाने के लिए भी जब करारदादें पेश हुई तो उसे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि वो कितनी संगीन गलती थी या किस तरह से ये जुर्म का इर्तकाब किया गया जो पाकिस्तान मुखालिफ नारे लगाए गए। तो उसके बाद जो यहाँ पर मंजर है, हम इन गलियों में जब लोगों से बातचीत करना चाहते हैं, हमसे कह रहे हैं कि आप हमसे बातचीत करेंगे, तो लोग बात करने से गुरेज कर रहे हैं। आप वो क्यों अपनी राय नहीं देना चाह रहे या वो खौफज़दा हैं या वो इन मामलों पर कुछ कहना नहीं चाहते, ये मैं नहीं जानता। लेकिन बहरहाल इन गलियों के जो मकीन हैं उनका मिजाज कुछ इस तरह से बदला सा है और उनका जो रोज़मर्रा ज़िंदगी की जो रूटीन थी वो इन गलियों में आकर जो हमें दिखाई देती थी वो भी मुख्तलिफ लगती है। अब नाज़रीन मैं यहाँ पर आ गया हूँ जिना ग्राउंड में और ये वही जिना ग्राउंड है जहाँ पर MQM के तमाम तर फंक्शंस हुआ करते थे, एक पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ यहाँ पर भी हर वक्त रहती थी और ये भी उसी अजीज़ाबाद के इलाके का और 90 के अतराफ़ का हिस्सा है। इस वक्त हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जॉगिंग भी हो रही है, लोग वॉक करने के लिए आए हुए हैं, कुछ ऐसे लोग भी आए हुए हैं जो इस इलाके में के रिहायशी नहीं हैं, बाहर से यहाँ पर आए हुए हैं तफरी की गरज से या वॉक करने के लिए या बच्चे खेलने के लिए। ये जिना ग्राउंड की एक नई शक्ल है जो 22 तारीख के वाक़े के बाद उभरी है। तो आइए मैं ज़रा आपको अब अजीज़ाबाद के अतराफ़ में कुछ मार्केट्स में लेकर चलता हूँ और वहाँ जाके लोगों से पूछते हैं कि 22 और 23 अगस्त के 22 अगस्त के अजीज़ाबाद में और 23 अगस्त के अजीज़ाबाद में क्या फ़र्क है। कराची में कैसा इस वक्त माहौल चल रहा है, अमन अमान की क्या सूरत हाल है मजमू तौर पर? खैर, फ़िलहाल तो उठने का टाइम तो बहुत लेट होता है और अमन अमान की सूरत हाल कह सकते हैं कि सही है, धकेदी वकेदी ये भी फिर भी है, लेकिन ये है गुजारा है, पहले से बेहतरी है, पहले से बेहतरी है। आप तो जा भी सकते, लाइट भी जा सकती है वहाँ पे, तो हम क्यों नहीं जा सकते। चलें, आप बताएं भाई, आप बड़े तेज तरार लग रहे हैं मुझे देखने में, आप मुझे बताएं कि ये 3-4 किस्म की MQM है इस वक्त कराची में, कौन सी MQM ज़्यादा चल रही है?
आजकल जो टीवी पे आ रहा है वो चल रहा है। नहीं, टीवी पे तो सारे ही आ रहे हैं। एमकेएम पाकिस्तान मेरे ख्याल से ज़्यादा चल रही है। ज़्यादा चल रही है। लोग किसके साथ हैं? लोग एमकेएम पाकिस्तान के साथ है, पाकिस्तान जिंदाबाद के साथ है। पाकिस्तान जिंदाबाद के साथ हैं। 22 तारीख वाली एमकेएम के साथ नहीं है? 22 तारीख और अब के एमकेएम में काफ़ी फ़र्क है। फ़र्क है, काफ़ी फर्क। तो आपको लग रहा है कि लोग अभी भी सपोर्ट कर रहे हैं? काम जैसे जैसे लोगों को नजर आएगा वैसे वैसे लोग अपना सर ओपिनियन देंगे। अभी तो कुछ कहना मुश्किल है क्योंकि अभी कोई काम खैर अभी नज़र नहीं, शुरू नहीं हुआ है। ठीक है, अब अगर इलेक्शन होगा कौन जीतेगा आपके ख्याल में? अभी इलेक्शन होगा तो मेरे ख्याल से दो पार्टीज के दरमियान बहुत अच्छी जंग होगी, एक एमकेएम पाकिस्तान एक पीएसपी। पहले अजदाबाद वो लोग खूब ज़्यादा थे दूर वाले, दूर वाले ऐसा नहीं। अच्छा, दूर वाले खौफ ज़्यादा थे, लेकिन हमारे यहाँ तो माशाल्लाह सेट। नहीं, जो मकामी लोग हैं जो रिहायशी हैं उनको तो कोई मसला नहीं था। 22 तारीख वाले लोग एमकेएम के साथ हैं या 23 तारीख वाले एमकेएम के साथ हैं? अब ये कोई डिसाइड नहीं हो रहा, लेकिन हम तो सियासत से दूर है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, वोट नहीं देते आप? वोट देते हैं लेकिन सियासत से दूर है। कराची में अभी तक लोग डरते हैं? डरते डरना खौफ तो निकाल दिया है बहुत। कैसे निकाला? यही बात, ये रेंजर्स ने अच्छा किया है, जो पूरे कराची में जो खौफ वाला था पहला वो खत्म हो गया है। किसका खौफ था? ये लूट मार था या अफवाह था, ये जो सारी। अब वो खौफ की फजा कम हुई है यहाँ? हाँ, 50% से ऊपर कम हो गई है, 75% कम। कब से काम कर रहे हैं आप यहाँ? 10-12 साल हो गए। 10-12 साल हो गए, कैसा चल रहा काम? काम ठंडा हो गया, अमन तो हो गया, काम ठंडा है। क्यों, काम क्यों ठंडा हो गया ये पता नहीं है, वाला बेहतर जानता है। लोग तो ज्यादा बाहर निकलते हैं सुने है, अमन तो बेहतर हो गया, खत्म हुआ है, है? लोगों में खौफ खत्म हुआ है, खौफ खत्म हो गया, काम होना चाहिए लेकिन वो काम नहीं है। नाज़रीन, अज़ीज़ाबाद का इलाका मैंने आपको विज़िट करवाया, वहाँ पर कुछ लोगों से हमने बातचीत करने की कोशिश की, लोग गुरेज कर रहे थे। हम ज़रा बाहर मार्केट में आ गए, हमने देखा कि लोगों से चले बातचीत करते हैं पॉलिटिकली वो क्या कहना चाह रहे हैं। मजमूई तौर पे लोग खुश हैं कि अमन कायम हुआ है, मजमूई तौर पर लोग इसको बड़ा सराह रहे हैं, लेकिन अपनी जो सियासी राय है वो देने से गुरेज भी कर रहे हैं। एहतियात कर रहे हैं शायद या गुरेज कर रहे हैं, ये मुझे मालूम नहीं है। अब हालात में जो बेहतरी आ रही है या तब्दीली आ रही है, ये आने वाले दिनों में पता चलेगा कि लोगों का फैसला क्या होता है। वो 22 तारीख के साथ हरगिज़ नहीं है, ये तो हमें कोई नहीं मिला जो कह रहा है कि हम 22 तारीख वाली एमक्यूएम के साथ खड़े हैं, लेकिन क्या वो 23 तारीख वाली एमक्यूएम के साथ हैं, क्या वो पीएसपी के साथ हैं, क्या वो पीटीआई को सपोर्ट कर रहे हैं, पॉलिटिकली वो कराची का मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं, किस पार्टी को वो समझते हैं कि वो उनके मसाइल को हल करने के लिए ज़्यादा बेहतर किरदार अदा कर सकती है, ये शायद आइंदा इंतखाबात में पता चलेगा। लेकिन मुख्तलिफ जो ट्रेंड्स हैं उससे पता चलता है कि मुख्तलिफ पार्टीज़ के लिए अभी भी यहाँ पर रूम मौजूद है, मुख्तलिफ पार्टीज़ के लिए गुंजाइश है कि वो काम करें, लोगों का दिल जीतने के लिए अपनी हिकमत अमली बनाएं, आएँ और कराची में काम करें। मैं आज के प्रोग्राम में आपको मजमूई तौर पर लियारी से लेकर और सदर की मार्केट से लेकर और लियारी एक्सप्रेस वे के साथ जो लियारी नदी है वहाँ से लेकर शहर के मुख्तलिफ इलाकों में अज़ीज़ाबाद और यहाँ आयशा मंजिल के करीब के इलाकों में मैं आपको मजमूई तौर पर ज़रा लुक एंड फील दिखाना चाह रहा था कि कराची में लोग क्या सोच रहे हैं, क्या महसूस कर रहे हैं और किस तरह का सियासी रुझान रखते हैं। अब इसका नतीजा आपने ख़ुद अखज़ करना है और हमें भी जो आप नतीजा अखज़ करें उससे हमें फ़ीडबैक देकर ज़रूर आगाह कीजिएगा। मुझे इस प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए।